प्लान मुझे समझ नहीं आया तो आपने दूसरा प्लान दे दिया था। ठीक है सर, मैं क्या आपका शुभ नाम जान सकता हूँ? शुभ नाम मेरा रमेश है, प्यार से बबलू कहते हैं। आप चेक करेंगे तो रमेश लिखा होगा। आज शाम तक लाइनमैन को भेज के ये ठीक करा दीजिए। तो सर क्या मैं जान सकता हूँ कि कब से आपका नेट खराब है सर? जैसा कि मैंने आपको अभी बताया 3 दिन से नहीं चल रहा, लेकिन बीच में आ जाता है तो सारे घर वाले कहते हैं कि वाह आ गया, लेकिन देखते हैं तो चला जाता है। परेशानी बहुत है, मेरे मोबाइल का डेटा खत्म हो रहा है। ठीक है सर, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। मुझे अब 2 मिनट का समय दीजिए, आपका नाम? 2 मिनट का समय लीजिए, मैं तो होल्ड करने को तैयार हूँ 2 घंटे भी, लेकिन मेरे भाई ये करा दीजिए। जी जी सर, बिल्कुल हमारी कोशिश है कि आपका जल्दी से जल्द सबसे